अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड न्यू वीडियो। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बलगमी और खुश्क खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाले 10 कफ सिरप के बारे में। चलते हैं हम आज की वीडियो की तरफ। वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। सबसे पहले हम बात करेंगे 5 कफ सिरप बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाले। सबसे पहले पल्मानॉल कफ सिरप, जो कि बलगमी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला कफ सिरप है। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाले कफ सिरप के बारे में, हाइड्रालिन DM सिरप, जो कि बलगमी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाला कफ सिरप के बारे में, जो कि अगर आपको सांस का प्रॉब्लम भी हो रहा हो और बलगमी खांसी हो, वेंटोलिन सिरप बलगमी खांसी के लिए और सांस के प्रॉब्लम के लिए आप ये दोनों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। चौथे नंबर पर हम बात करेंगे बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाले कफ सिरप के बारे में, कसूम सिरप सादा, कसूम ई भी आता है और कसूम सादा बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाला कसूम सादा सिरप है। ये थे बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाले कफ सिरप। अब हम बात करेंगे कि खुश्क खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाले कफ सिरप के बारे में। खुश्क खांसी के लिए सबसे पहले कफ सिरप है ब्रोनोकाल सिरप, जो कि खुश्क खांसी के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। और इसके बाद हम बात करेंगे अब खुश्क खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाले कफ सिरप के बारे में। सैरोलिन सिरप, जो कि कफ सिरप बहुत ही ज़्यादा खुश्क खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे कसूम ई और कसूम सादा में फ़र्क है। कसूम ई है कि खुश्क खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है और कसूम सादा बलगमी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। आगे चौथे नंबर पर हम बात करेंगे बलगमी खांसी के खुश्क खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाले कफ सिरप के बारे में। हाइलेक्सिया कफ सिरप, जो खुश्क खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला कफ सिरप है। 5वें नंबर पर हम खुश्क खांसी के लिए इस्तेमाल होने वाले कफ सिरप के बारे में बात करेंगे। कफरब कफ सिरप, जो कि इसके अंदर ड्राप भी आता है, लेकिन खुश्क खांसी के लिए कफरब सिरप बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। ये थे आज के 10 कफ सिरप, जो कि हम खुश्क और बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें और अपने चैनल को मुकम्मल क्लीनर को सब्सक्राइब करें।